जिम नहीं जा रहे हो, नो प्रॉब्लम, ये सॉन्ग तुम्हें सच में मेंटल वर्कआउट करा देंगे। नंबर 1 मटूस, इस सॉन्ग को पढ़ाई या काम करते वक्त सुनो, आपका फोकस इतना बढ़ जाएगा कि डिस्ट्रैक्शन खुद भाग जाएगा। नंबर 2 फंगदू बगदाता, इस सॉन्ग को सुनने के बाद कोई भी काम दोबारा नहीं छोड़ पाओगे, क्योंकि ये सॉन्ग तुम्हें बीस्ट वाली फीलिंग देगा। नंबर 3 मोटल फंक, इस सॉन्ग को सुनने के बाद आपका माइंड एकदम रिलैक्स हो जाएगा और आपकी एनर्जी एकदम बूस्ट कर देगा। इन तीनों सॉन्ग को एक बार जरूर ट्राई करना और खुद महसूस करना। और इन सॉन्ग का डायरेक्ट लिंक चाहिए तो मुझे कमेंट में सॉन्ग लिखो, और हाँ, बिना फॉलो करे लिंक नहीं जाएगा।